बातमी लाडक्या बहिणींसंदर्भात लाडक्या बहिणींच्या खात्यामध्ये हप्ता वितरणाला सुरुवात झालेली आहे महिलांना सन्मान निधी मिळण्यास आदित्य तटकर महिला सशक्तिकरण दिशे एक महत्व पाउल उचल मुख्यमंत्री मजी लड़की बहण योजना प्रभावीपण राब आचार संहि थी प्रक्रिया आज कार्यान्वित करवरी महीने का जो डीबीटी प्रोसीजर है वो हम शुरू करने वाले हैं और इस हमारी सारी जो बेनिफिशरीज है उनके अकाउंट में लड़की बहन का जो लाभ है वो उन तक पहुंचाया जाएगा और हम ज्यादा से ज्यादा यही प्रयास कर रहे हैं कि हर महीने का जो लाभ है वो उन्हें उसी महीने में, में मिले दिसंबर में हमने आ, तकरीबन 2.47 मतलब दो करोड़ 47 सेवन विमेन वीमेन तक ये जो बेनिफिट है वो पहुंचाया था और तकरीबन इस महीने में भी उसमें ज्यादा नहीं जिनके कुछ कंप्लेंट्स आए हैं या ड्यूप्लीकेशन हुआ था या उन्होंने और जिन्होंने दो योजनाएं का योजनाओं का लाभ लिया है ऐसी जो है उतनी ही बेनिफिशरीज शायद कम हो सकती है जो कंप्लेंट बेस्ड है बाकी जो है वो रेगुलर डीबीटी -डी प्रोसीजर है वो शुरू रहेगा हमारा प्रयास यही है कि हमारे जो मुख्यमंत्री है आदरणीय देवेंद्र जी फडणवीस साहब है उप मुख्यमंत्री शिंदे साहब है और अजीत दादा है इनके नेतृत्व में जैसे ये हमारे तीन भाई है महिलाओं के उन्होंने हमें सूचना दी है कि हमें ये योजना बहुत अच्छी तरीके से चालू ही रखनी है आगे भी ज्यादा से ज्यादा महिलाओं तक ये लाभ हमें पहुंचाना है और वही काम हम करके आए हैं तो हम विपक्ष के जो इन योजना के बारे में जो मुद्दे हैं नरेटिव है फेक नरेटिव है उस पर हम ज्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं पुन्हा एकदा लाडक्या बहिणींसाठी एक महत्वपूर्ण अपडेट आहे लाडक्या बहिणींच्या खात्यामध्ये संक्रांतीमध्ये तीन हजार रुपये जमा करण्याचे सरकारने आधीच जाहीर केलं होतं परंतु निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवरती फक्त डिसेंबर लाडक्या बहिणींच्या खात्यामध्ये जमा झालेला आहे तर जानेवारी महिन्याचा म्हणजे संक्रांतीचे अजून जे पैसे आहे ॲडव्हान्सचे ते अजून बाकी आहे जानेवारीचा महिन्याचा जो हप्ता आहे तो अजूनपर्यंत लाडक्या बहिणींच्या खात्यामध्ये जमा झालेला नाही तर फायनली आता तो जमा होण्यास सुरुवात झाली आहे त्या निधीचे नियोजन झाले आहे आणि आता लाडक्या बहिणींना तो हप्ता सुद्धा मिळत आहे आज बघू शकतो की पंधरा जानेवारीला निवडणूक होती आणि निवडणूक संपतच लाडक्या बहिणींच्या खात्यावरती पैसे सुद्धा सरकार होतं तर आता पुन्हा एकदा पैसे वाटपाला सुरुवात झालेली आहे